बिहार चुनाव की तारीखों का ऐलान, 2 चरणों में डाले जाएंगे वोट। 6 और 11 नवंबर को होगी वोटिंग, 14 नवंबर को आएंगे नतीजे। बिहार चुनाव के ओपिनियन पोल में एनडीए को 150 से 160 सीट मिलने का अनुमान, महागठबंधन को 70 से 85 सीट, बोले गिरिराज सिंह। अब की बार 225 पार, आरजेडी ने कहा बिहार में होगा बदलाव। पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी में बीजेपी डेलीगेशन पर हमला, बाढ़ का जायजा लेने पहुंचे थे सांसद और विधायक, बीजेपी ने टीएमसी पर लगाया हमले का आरोप। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।